આજે આપણે ધોરણ સાતના હિન્દી વિષયની પોથીના પાઠ ત્રણ કુત્તે વફાદારીના પ્રશ્નોનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવીશું પ્રશ્ન એક અ સહી વિકલ્પ ચૂન કર બોક્સ મેં સહીકા નિશાન કીજીએ એક શેઠને પૈસે કે બદલે કુછ ગિરવે રખને કહા જવાબ શેઠ કો લાખા પર વિશ્વાસ નહીં થા બે બંજારેને કુત્તા ગીરવી રખા ક્યોંકી और कोई चीज़ नहीं थी त्रौ शेठ ने कुत्ते को मुक्त क्यों कर दिया जवाब कुत्ते ने सुध समेत रुपये लौटा दिए थे चार बंजारे ने कुत्ते को क्यों मार दिया जवाब गलतफहमी हुई थी पाँच बंजारा फुट फुट कर रोने लगा क्योंकि अपनी गलती पर पछतावा हो रहा था प्रश्न एक ब निम्नलिखित वाक्य कौन किस से कहता है लिखिए एक मैंने व्यापार में सब कुछ खो दिया है यह वाक्य लाखा सेठ से कहता है बे तुम्हारे पास यह कुत्ता है यह वाक्य शेठ लाखा से कहते हैं त्र तुम मुक्त हो यह वाक्य शेठ कुत्ते से कहते हैं चार कुत्ते ने मेरी जबान काट ली यह वाक्य लाखा अपने आप से कह रहा है प्रश्न एक क घटनाओं के सही क्रम कोष्ठक में लिखिए एक एक बंजारा था दो उसके पास एक वफादार कुत्ता था तीन बंजारा व्यापार में मार खा गया चार बंजारे ने कुत्ते को सेठ के पास गिरवी रख दिया पाँच चोरी का माल वापस लाने में सेठ के कुत्ते ने मदद की छ, सेठ ने कुत्ते को मुक्त करके उसके मालिक के पास वापस भेज दिया सात बंजारे ने सोचा कि कुत्ते ने मेरी जबान काट ली आठ कुत्ते की समाधि आज भी राधनपुर के तालाब के किनारे हैं प्रश्न बे નિમ્નલિખિત પરિચ્છેદ પડકર નીચે દીએ ગયે પ્રશ્નો કે સહી વિકલ્પ ચુન કર બોક્સ મેં સહીકા નિશાન કીજે તો અહીંયા આપણને એક ફકરો આપેલો છે એ ફકરો વાંચી અને નીચે આપેલા પ્રશ્નોના જવાબ લખવાના છીએ એક મનુષ્ય કી વિશેષતા ચરિત્ર મેં હૈ બે ચરિત્ર મેં કૌન કૌનસે ગુણ આતે હૈ વિનય ઓર ઉદારતા ત્રણ रावण निंदनीय था क्योंकि वह बुरे कर्म करता था चार शब्द समूह की गलत जोड़ है अनादर करने योग्य पूजनीय पाँच पर्यायवाची शब्द की गलत जोड़ है वचन विनय विलोम शब्द की सही जोड़ है अधिक तो कम विनय शब्द का सही अर्थ नहीं है नम्रता लालच शब्द का गलत पर्यायवाची शब्द है लावण्य गुण शब्द का विपरीतार्थक शब्द है अवगुण प्रश्न त्र निम्नलिखित मुद्दों के आधार पर कहानी लिखी तो अहियाँ अपने मुद्दा अपेला है ये मुद्दा पर आप हिंदी में वार्ता चाहिए। किसी गांव में एक औरत को एक लड़का हुआ था संयोग से उसे नेवले का एक बच्चा भी मिला और वह उसे भी पालने लगी नेवला उस बच्चे के साथ ही खेलता था लेकिन वह महिला हमेशा इस बात को लेकर आशंकित रहती थी कि नेवला उसके बच्चे को कोई हानि न पहुंचा दे। वह अपने बच्चे को भी कभी अकेला नहीं छोड़ती थी लेकिन एक दिन किसी काम से उसे कहीं जाना पड़ा और बच्चा घर में अकेला रह गया जब वह महिला बाहर थी तब नेवला उस बच्चे के पास ही बैठा रहा अचानक एक काला नाग उस बच्चे के नज़दीक आया बच्चे को बचाने के लिए नेवले ने नाग से लड़ाई शुरू कर दी काफ़ी देर लड़ने के बाद नेवले ने उस नाग को मार दिया जब वह औरत वापस आई तो उसने नेवले के मुंह को खून से सना देखा यह देखकर उसने सोचा कि नेवले ने उसके बच्चे को मार दिया है बिजली की तेजी से उसने एक मटका उठाया और नेवले को मार दिया उसके बाद जब वह अपने घर के अंदर गई तो उसे अपनी गलती का एहसास हुआ उसे अपने किए पर पछतावा हो रहा था लेकिन अब तक बहुत देर हो चुकी थी सीख, इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि किसी परिस्थिति में तुरंत प्रतिक्रिया करने की बजाय हमें धीरज से काम लेकर उसके कारण और प्रतिक्रिया का पता लगाना चाहिए प्रश्न चार और प्रश्नों के उत्तर लिखिए एक रात के समय कुत्ता पड़ाव की रखवाली कैसे करता था जवाब कुत्ता बहुत वफादार था रात को वह सावधान रहकर पड़ाव की रखवाली करता था अगर चोर लुटेरे पड़ाव की ओर आते दिखाई देते तो भोंक भोंक कर उन्हें दूर भगा देता था प्रश्न बे लाखा सेठ के पास क्यों गिर गिराने लगा जवाब लाखा को पैसों की सख्त जरूरत थी इसलिए लाखा सेठ के पास गिर गिराने लगा प्रश्न त्रॉँ सेठ ने बंजारे के साथ कौन सी शर्त रखी जवाब सेठ ने बंजारे के आगे रकम के बदले कुत्ते को गिरवी रखने की शर्त रखी प्रश्न चार सेठ ने कुत्ते को क्यों मुक्त कर दिया जवाब सेठ के यहाँ चोरों ने डाका डाला था कुत्ते ने चोरों का पीछा किया चोरों ने दूर जंगल में जाकर सारा माल जमीन में गाड़ दिया फिर वे कुत्ता सेठ जी को जंगल में ले गया और वह जगह बताई सारा सामान मिल गया इसलिए सेठ ने कुत्ते को मुक्त कर दिया प्रश्न पाँच बंजारा क्यों पछताया जवाब लाखा ने बिना सोचे समझे कुत्ते पर प्रहार किया उससे कुत्ता मर गया बाद में लाखा ने कुत्ते के गले में बंधी हुई चिट्ठी पढ़ी उसमें शेठ ने लिखा था तुम्हारे कुत्ते ने मुझे स्तुद समेत रुपये लौटा दिए हैं, कुत्ते की वफादारी से खुश होकर मैंने उसे मुक्त कर दिया है चिट्ठी पढ़कर लाखा को पछतावा हुआ प्रश्न छः बंजारे समान बंजारे ने समाधि क्यों बनाई जवाब बंजारे ने अपनी गलती का प्रायचित करने के लिए कुत्ते की समाधि बनवाई प्रश्न चार ब प्रश्नों के उत्तर लिखिए प्रश्न एक सच्ची श्रद्धांजलि देने के लिए समाधि के अलावा और क्या क्या कर सकते हैं जवाब सच्ची श्रद्धांजलि देने के लिए समाधि के अलावा हम अनाथ आश्रम और वृद्धाश्रम में बच्चों और बूढ़ों को भोजन खिला सकते हैं गौशाला में गायों के लिए चारे का प्रबंध कर सकते हैं जो सैनिक शहीद हुए हैं उसके परिवार वालों की मदद कर सकते हैं प्रश्न बे आप इस कहानी को और कौन कौन से शीर्षक देना चाहेंगे मैं इस कहानी को निम्नलिखित शीर्षक देना चाहूँगी एक जल्दबाजी का नतीजा बे अब पछताए हो तो क्या जब चिड़िया चुक गई खेत चार लाखा बंजारा और उसका कुत्ता प्रश्न त्रौ कुत्ते को वफादार प्राणी क्यों कहा गया है जवाब कुत्ता अपने मालिक के घर का भरोसेमंद चौकीदार है मालिक के लिए कुत्ता अपना जीवन भी कुर्बान कर देता है इन्हीं गुणों के कारण कुत्ते को वफादार प्राणी कहा गया है प्रश्न चार बिना सोचे समझे काम करने से क्या हानि होती है जवाब बिना सोचे समझे काम करने से हमारा काम बिगड़ सकता है हम लोगों की हंसी के पात्र बन जाते हैं हमारे मन में शांति नहीं रहती हमें पश्चाताप होता है प्रश्न पाँच बिना गलती के डांट पड़े तो आपको कैसा लगेगा जवाब बिना गलती के डांट पड़े तो मुझे बहुत बुरा लगेगा और दुख भी होगा प्रश्न छः इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है जवाब इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि हमें कुछ भी बिना सोचे समझे नहीं करना चाहिए इससे हमें काफ़ी हानि हो सकती है जिससे हमें बाद में पछताना भी हो सकता है प्रश्न पांच औ, शब्दों को उचित क्रम में रखकर वाक्य फिर से लिखिए तो आपने शब्दों आडा अवड़ा शब्दों ने सीधा गोटवी और वाक्य नंबर एक इधर लाखा ने भी व्यापार में खूब रुपया कमाया बे मैं आपकी पूरी रकम सूद समेत एक साल में ही चुका दूंगा त्र तुम इसे ही जमानत के रूप में दे दो चार सेठ की खुशी का कोई पार नहीं था पाँच खुश होकर मैंने स्वयं इसे मुक्त किया है छ कुत्ता सेठ की धोती पकड़कर आगे खींचने लगा प्रश्न पाँच ब નીચે દીએ ગયે શબ્દો કા પ્રયોગ કેક્ય લીખીએ તો અહીંયા આપણને શબ્દ આપેલો છે એ શબ્દવાળું વાક્ય આપણે પાઠમાંથી શોધીને લખવાનું છે એક સુંદર લાખા કે પાસ એક સુંદર કુત્તા બે વિશ્વાસ મેરી જબાન પર વિશ્વાસ રખે ઓર રૂપિયે દે દીજે ત્રણ સુદ मैं आपकी पूरी रकम शुद्ध समेत एक साल में ही चुका दूंगा। चार पीछा कुत्ते ने चोरों का पीछा किया पाँच मुग्ध कुत्ते की वफादारी पर वह मुग्ध हो गया मुक्त खुश होकर मैंने स्वयं इसे मुक्त किया है प्रश्न ओ, गलत पर्यायवाची शब्द के बॉक्स में सही का निशान कीजिए તો અહીંયા આપણને જે શબ્દો આપેલા છે એ શબ્દોનો જે અર્થ થતો ન હોય એ શબ્દની સામે ખરું કરવાનું છે એક પુરાના વિગત બે સંસાર તરંગ ત્રણ વફાદાર સદાચારી ચાર તાલાબ પંકજ પાંચ ચોર મરકટ છ માલિક સેઠ પ્રશ્ન છ બ કોષ્ટક મેં દીએ ગયેલ સમાન અર્થવાળી મુહાવરા કા વર્ગીકરણ કીજે તો અહીંયા આપણને કેટલાક મુહાવરા આપેલા છે અને કોષ્ટકમાં પણ મુહાવરા આપેલા છે તો કોષ્ટકમાં જે મુહાવરો આપેલો છે એના જેવા અર્થવાળા મુહાવરા એની સામે લખવાના છે એક નવ દો ગ્યારા હોના તો છુમંતર હોના ચક્કર હોના દુમદબાકર ભાગના કાફુર હોના બે હક્કા બક્કા રહે જાના દંગ રહે જાના આંખ ફટના દાંતો તલે ઉંગલી દબાના કલેજા થક હો જાના મુહ દેખતે રહે જાના 3 ફૂટી કવડી ન હોના કફન કી કવડી ન હોના કાની કવડી ન હોના 4 ફૂટ ફૂટ કર રોના જોર જોર રોના દાઢ મરકર રોના रसातल पहुँचना हिचकी बंधना आठ आठ आंसू रोना प्रश्न छः क मुहावरा का अर्थ देकर वाक्य प्रयोग कीजिए एक कोई चारा न होना यानी कोई उपाय न होना वाक्य कर्ज लेने के सिवाय गुप्ता जी के पास और कोई चारा नहीं था हृदय हिला देना यानी हृदय द्रवित कर देना वाक्य शहीदों की ये कहानियां हमारे हृदय हिला देती है मार खा जाना नुकसान होना सूखे के कारण किसानों को बहुत मार खानी पड़ी चार आव देखा न ताव सोच विचार किए बिना वाक्य सेठ जी ने न आव देखा न ताव और गरीब किसान पर गोली चला दी पाँच जबान काट लेना यानी वचन भंग करना वाक्य મેં સોચા ન થા કે મિત્ર હોને પર ભી વાટ લેગા છ ડાકા ડાલના ચોરી કરના વાક્ય કલ કલરાત ચૌધરીજી કે ઘર ડાકુઓને ડાકા ડાલા પ્રશ્ન સાત અ ઉદાહરણ કે અનુસાર રેખાંકિત શબ્દ કા લિંગ પરિવર્તન કર કે વાક્ય ફિરસે લીખીએ તો જે શબ્દ નીચે લીટી આપી છે એ શબ્દનું લિંગ પરિવર્તન કરી અને વાક્ય ફરીથી લખવાનું છે उदाहरण बेटा गा रहा है बेटी गा रही है एक लड़का बगीचे में खेल रहा है लड़की बगीचे में खेल रही है वे कुत्ता भौंक रहा है कुतिया भौंक रही है त्रो धोबी कपड़े धो रहा है धोबीन कपड़े धो रही है चार घोड़ी दौड़ रही है घोड़ा दौड़ रहा है पाँच चाची बाजार जा रही है चाचा बाजार जा चा रहे हैं छ बंजारा नाच रहा है बंजारीन नाच रही है कोष्टक के लिंग आधारित शब्दों की जोड़ मिलाई मिलाइए और उदाहरण के अनुसार उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए उदाहरण चूहा चूहिया वाक्य चूहा दुम दबाकर भागा चूहिया दुम दबाकर भागी एक गधा गधी वाक्य गधे ने उसको लात मारी गधे ने उसको लात मारी बे बाघ बाघिन वाक्य जंगल में आज मैंने बाघ देखा जंगल में आज मैंने बाघिन देखी त्रौ चौधरी चौधराइन वाक्य चौधरी गांव का मुखिया होता है चौधराइन चौधरी की पत्नी है मोर मोरनी वाक्य मोर बारिश में नाचता है मोरनी बारिश में नाचती है पाँच राजा रानी वाक्य राजा बहुत ही अच्छे है रानी बहुत ही अच्छी है छ स्वामी स्वामिनी वाक्य स्वामी कहाँ बैठे हुए है स्वामिनी कहाँ बैठी हुई है प्रश्न आठ ओ निम्नांकित वाक्यों में से व्यक्तिवाचक संज्ञा को पहचान कर रेखांकित कीजिए और उसका जातिवाचक संज्ञा युक्त वाक्य बनाइए उदाहरण भरत गाँव जा रहा है लड़का गाँव जा रहा है एक नर्मदा सबको पानी देती है नदी सबको पानी देती है वह हिमालय बहुत ऊंचा है पर्वत बहुत ऊंचा है त्रां दमयंती गा रही है लड़की गा रही है चार गुलाब सुंदर है फूल सुंदर है पाँच बरगद हरा भरा है पेड़ हरा भरा है प्रश्न आठ ब उदाहरण के अनुसार जातिवाचक संज्ञा शब्दों के आधार पर दो दो व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्द लिखिए किताब रामायण महाभारत एक शहर राजकोट गांधीनगर बे पहाड़ हिमालय गिरनारण लड़की नेहा जया चार देश भारत रूस पांच फल आम केला मिठाई लड्डू हलवा प्रश्न आठ क उदाहरण के अनुसार व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्दों के आधार पर जातिवाचक संज्ञा शब्द लिखिए उदाहरण बैंगन आलू सब्जी एक गेहूँ चावल अनाज बे पायल कंगन गहने राम कृष्ण भगवान चार उत्तर दक्षिण दिशा पांच आंग थाली चम्मच बर्तन प्रश्न आठ रेखांकित संज्ञा के प्रकार लिखिए एक बंदर उछल रहा है बंदर जातिवाचक संज्ञा बे ताजमहल बहुत सुंदर है ताजमहल व्यक्तिवाचक संज्ञा त्रण मनुष्य महान बन सकता है मनुष्य जातिवाचक संज्ञा चार छात्र पढ़ रहे हैं छात्र जातिवाचक संज्ञा पाँच रामू बाजार जा रहा है रामू व्यक्तिवाचक संज्ञा प्रश्न नौ आ, सही विकल्प चुनकर बॉक्स में सही का निशान कीजिए प्रश्न एक शब्दकोश का सही क्रम है कंचन कनक क्षमा ज्ञान बे शब्दकोश का सही क्रम है क्ष जंगल झंडा झपक त्रण शब्दकोश के क्रम में तीसरे स्थान पर होगा मिश्री चार शब्दकोश के क्रम में दूसरे स्थान पर होगा नाराज प्रश्न नौ ब नीचे दिए शब्दों के बाद तुरंत आने वाले शब्द और उसका अर्थ शब्द कोश में से ढूंढकर कर में लिखिए शब्द क्षमा तुरंत बाद में आने वाला शब्द क्षमाई शब्द का अर्थ क्षमा करने की क्रिया या भाव ज्ञानी तुरंत बाद में आने वाला शब्द ज्ञानेन्द्रिय शब्द का अर्थ ज्ञान करने वाली इंद्रिया शब्द आंगन तुरंत बाद में आने वाला शब्द आंगनवाड़ी शब्द का अर्थ बालवाड़ी त्राहिमा, तुरंत बाद में आने वाला शब्द त्रीस शब्द का अर्थ तीसवा शब्द श्रमिक तुरंत बाद में आने वाला शब्द श्रमिक आवर्त, शब्द का अर्थ कर्मचारियों की उपस्थिति का बदलाव प्रश्न दस अपनी राय लिखिए एक पशु पक्षियों को पिंजर में बंद करना चाहिए या नहीं क्यों पशु पक्षियों को पिंजर में बंद नहीं करना चाहिए क्योंकि उनकी भी जिंदगी उनको अपने तरीके से जीने देनी चाहिए वो भी उदास होते हैं जब हम उन्हें कैद करते हैं और कैद होने के वजह से वह अपनी स्वतंत्रता खो बैठते हैं इसलिए हमें भी उनको छोड़ देना चाहिए ताकि वो अपनी जिंदगी अपनी तरीके से बिता सके प्रश्न बे किसी भी जानवर को मारना सताना जख्मी कर देना उचित है या अनुचित तर्क संगत अपनी राय दीजिए जवाब किसी भी जानवर को मारना सताना जख्मी कर देना ये सब अनुचित है जानवरों में भी जान होती है उनको मारना नहीं चाहिए इंसान अपने स्वार्थ के लिए जानवरों को हानि पहुंचाता है उनको मारने से उनको भी दर्द होता है उन्हें हानि पहुंचाना कानूनी अपराध है इस वजह से मेरे अनुसार जानवरों को मारना सताना जख्मी करना अनुचित है प्रश्न अग्न प्रश्नों के उत्तर लिखिए प्रश्न एक आपने कभी किसी पशु की रक्षा के लिए प्रार्थना की है यदि हाँ तो उस घटना को लिखिए जवाब हाँ एक बार हमारे घर के सामने मकान बनाने के लिए एक गड्ढा खोदा था रात के समय उस गड्ढे में एक गाय गिर गई गाय ने सुबह तक बहुत कोशिश की पर वह बाहर न निकल सकी सुबह बारिश शुरू हुई और गड्ढा पानी से भरने लगा उस वक्त मैंने गाय को बचाने के लिए की गई प्रार्थना सफल हुई और गाय बच गई प्रश्न बे पशु पक्षियों की असाधारण दोस्ती की सच्ची घटनाओं को पढ़कर अपने मन में आने वाले विचारों को लिखिए जवाब मैंने बिस्ती और सिंह की मित्रता नाम की मनुष्य और प्राणी के प्रेम की सच्ची घटनाएं पढ़ी है मनुष्य अगर प्राणी को सच्चे दिल से चाहे तो प्राणी भी मनुष्य के प्रति प्रेम और वफादारी निभाने में पीछे नहीं रहते पशुओं में भी प्रेम वफादारी करुणा क्रोध जैसे गुण होते हैं प्रश्न त्र क्या ऐसी कोई घटना आपके साथ हुई है जिससे आपके मन में प्रायचित का भाव जगा हो अगर हाँ तो उसके बारे में लिखिए जवाब हाँ एक बार मकर संक्रांति के पर्व पर मैं पतंग उड़ा रही थी तभी एक कबूतर आया और मेरी पतंग से टकराया और नीचे गिर गया कबूतर के पंख में गहरी चोट आई थी मैंने कबूतर को बचाने के लिए बहुत प्रयत्न किए लेकिन बचा न सकी इस घटना से मुझे बहुत बुरा महसूस हुआ और मैंने प्रायचित का अनुभव किया जो तमने मारो आ वीडियो गम्य हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने भूलता नहीं तो आवा नवा वीडियो मेड़ता रहो और जोता रहो थैंक यू